السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. قابل احترام علماء کرام، ذمہ داران، میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام اور بہنوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے متعلق مختلف پہلوؤں کا جو سلسلہ مسئلہ جمعیت کے زیر اہتمام ہو رہا ہے، اللہ رب العالمین اس کاوش کو، کوشش کو قبول فرمائے اور اس میں مزید برکت عطا فرمائے اور لوگوں کو اس سے واقعی استفادہ کی توفیق عطا فرمائے. آج کا جو ہمارا خطاب ہے، اس عنوان میں بہت ساری باتیں ہیں. اختصار کے ساتھ کچھ باتیں اس موضوع سے متعلق آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی جائے گی انشاءاللہ. اللہ رب العالمین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری انسانیت کی ہدایت کے لیے نبی اور رسول بنا کر بھیجا. آپ سے پہلے لوگ کفر اور شرک میں اور اخلاق کی پستی میں پڑے ہوئے تھے، نہ انہیں صحیح عقائد معلوم تھے، نہ انہیں زندگی گزارنے کا صحیح طریقہ معلوم تھا. صراط مستقیم رسم و رواج کے پردوں میں ڈھک گئی تھی اور لوگوں کی زندگیوں میں شیطان کی ترویج کے ذریعے سے، شیطان کی تعلیمات اور وسوسوں کے ذریعے سے اور باپ دادا کی غلط رسم و رواج کی وجہ سے بہت ساری خرافات آ گئی تھیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے اس ماحول میں، جہاں لوگ کفر و شرک کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری بدکاریوں میں مبتلا تھے، سود عام تھا، قتل عام تھا، زندہ بچیوں کو دفن کرنا عام تھا، اولاد کو، بیٹوں کو بھی کھانے پینے کے فقر و فاقے کی وجہ سے قتل کرنا عام تھا، وہاں پر زنا کاری عام تھی، کعبہ کا برہنہ طواف کرنا کوئی بری بات نہیں سمجھی جاتی تھی، سالوں سال آپس میں لوگ لڑتے تھے، جنگیں کرتے تھے اور اس طرح کی بہت ساری برائیاں اس معاشرے میں تھیں. اس معاشرے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے نبی اور رسول بنا کر بھیجا. نہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قول کے ذریعے سے بلکہ اپنی عملی زندگی کے ذریعے سے بھی لوگوں کے لیے ہدایت کو واضح کیا، لوگوں کے لیے ایک بہترین اسوہ اور نمونہ چھوڑا. اسی لیے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں آپ کو اللہ کے حکم سے اللہ کی طرف دعوت دینے والا یہ لقب دیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے: یا ایہا النبی، اے نبی، انا ارسلناک شاہدا، ہم نے آپ کو ایک گواہ بنا کر بھیجا ہے، ومبشرا ونذیرا، اور لوگوں کو خوشخبری سنانے والا اور لوگوں کو اللہ کے عذاب سے، برائیوں سے خبردار کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، وداعیا الی اللہ باذنہ، اور اللہ کے حکم سے اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنا کر، اور اسی طرح سے وسراجا منیرا، ایک روشن چراغ بنا کر بھیجا ہے. اللہ رب العالمین نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا قرار دیا ہے. کیا آپ اللہ کے حکم سے لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے والے تھے اور اسی طرح سے آپ ایک روشن چراغ تھے، جیسے ایک چراغ لوگوں کو اندھیروں میں راستہ دکھاتا ہے اور گڑھے میں گرنے سے، کھائی میں گرنے سے بچاتا ہے، اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عملی زندگی کے اعتبار سے لوگوں کے لیے نور تھے. آپ کا ہر عمل لوگوں کے لیے گویا کہ ہدایت کا عمل تھا، لوگوں کے لیے گمراہی سے اور گمراہی کی کھائی میں گرنے سے بچنے کے لیے ایک روشنی تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے کئی پہلو ہیں، لیکن ایک بہت اہم حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا، جو کہ آپ کی زندگی کا مقصد بھی تھا، وہ اللہ کی طرف دعوت دینا تھا. آپ اللہ کی طرف بلانے والے ایک داعی تھے. لہٰذا اس
एतबार से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बाज़ पहलू देखना हमारे लिए एक सआदत की चीज़ है। आइए कुछ वाक़यात की रोशनी में, कुछ रिवायात की रोशनी में हम देखते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसानियत की कितनी फ़िक्र थी कि उन्हें हिदायत मिल जाए, और आपने कितनी मेहनत की, कितनी कोशिश की, कितनी तकलीफ़ें उठाईं, कितना सब्र किया इस दावत के लिए, और कितने हकीमाना तरीक़े से आपने लोगों को दावत दी। इसका जानना इस एतबार से भी ज़रूरी है कि मौजूदा दौर में इस्लाम और मुसलमानों के लिए जो मसाइल हैं हम सभी जानते हैं, इसका हल क्या है। इसका हल यह है कि हम लोगों के सामने हक़ को पेश करें। जब लोग हक़ को जानेंगे तो फिर उनकी समझ में अगर बात आती है तो ऐसे लोग हक़ के दुश्मन नहीं बनेंगे, बल्कि हक़ की क़ुव्वत बनेंगे, उसका साथ देने वाले बनेंगे। बहुत सारे इस्लाम और मुसलमानों के दुश्मन इसीलिए मुसलमानों को सताते हैं, इस्लाम के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करते हैं, इसलिए कि वो समझते हैं कि इस्लाम सारी इंसानियत के लिए मुसीबत है। अगर वाकई लोगों के सामने इस्लाम की सच्चाई आ जाए, इस्लाम की तालीमात आ जाएँ, इस्लाम का अदल व इंसाफ, इस्लाम का रहमत वाला मामला, और इस्लाम के वो उसूल जो इंसान की ज़िंदगी के लिए खैर लाते हैं, इंसान को बुराइयों से बचाकर माशरे को बेहतर बनाते हैं, अगर ये बातें लोगों के सामने आ जाएं तो न सिर्फ ये कि वो इस्लाम के दुश्मन नहीं रहेंगे, बल्कि वो इस्लाम के दोस्त बनकर, बल्कि इस्लाम कबूल करके इस्लाम की दावत का ज़रिया बनेंगे। लिहाजा आज के सियासी हालात में भी मुसलमानों के मसाइल का एक बहुत बड़ा हल ये है कि वो उस ज़िम्मेदारी को निभाएं जो बहुत से लोगों से छूटी हुई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब अल्लाह ताला ने दावत की ज़िम्मेदारी डाली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को किस तरह दावत पेश की। आप सफ़ा की पहाड़ी पर खड़े हुए, जो उस ज़माने का एक स्टेज था, कोई बड़ा ऐलान करना होता आदमी सफ़ा की पहाड़ी पर जाता और ऐलान करके लोगों को जमा करता और अपनी बात बयान करता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी पहाड़ी का इंतखाब किया। आप सफ़ा पर खड़े हुए और आपने लोगों को, मुख्तलिफ कबीलों को कुरैश के मक्का में आवाज़ दे देकर बुलाया, लोगों को पुकार पुकार के बुलाया। आम तौर से लोग किसी ख़तरे के वक्त में वहाँ से लोगों को पुकारा करते थे, किसी ख़तरनाक बात का ऐलान करना हो, किसी ख़तरे से, अंदेशे से लोगों को डराना हो तो वहाँ खड़े होकर बोला जाता था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब लोगों को जमा किया, बुलाया, सारे लोग जमा हुए। हर आदमी अगर हो सकता था तो खुद आता, वरना अपने घर से या अपने मातहतों में से किसी को भेज देता ताकि जाकर बात सुने, क्या बात होने वाली है, क्या पैगाम है, क्या ऐलान हो रहा है। कई लोग जमा हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब लोगों को जमा किया और लोग जमा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अरअयतुकुम अरअयतकुम लौ अखबरतुकुम अन्न खैलन बिलवादी तुरीदु अन तुगीर अलैकुम अकुंतुम मुसद्दिकी। तुम्हारा क्या कहना है अगर मैं तुमसे यूं कहूं कि इस वादी के पीछे एक लश्कर खड़ा हुआ है और तुम पर हमले के लिए बिल्कुल तैयार है, तो क्या तुम मेरी बात को सच मानोगे, मेरी बात की तस्दीक करोगे। क़ालू नअम मा जर्रबना अलैका इल्ला सिदकन। सब लोगों ने हम आवाज़ होकर कहा, हाँ बिल्कुल हम मानेंगे आपकी बात को। क्यों? इसलिए कि हमने आपसे कभी झूठ का तजर्बा नहीं किया, हमने आपको कभी झूठ बोलते नहीं सुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत नबूवत के ऐलान से पहले भी लोगों के नज़दीक एक सच्ची शख्सियत मानी जाती थी। इसमें उसूल है दाई के लिए कि वो माशरे में इस तरह रहे कि अपनी दावत जब लोगों के सामने पेश करे तो उसके किरदार, उसके अखलाक, उसके माजी की बुनियाद पर लोगों के लिए उसकी दावत को कबूल करना आसान हो जाए, उस पर एतबार लोगों का हो। दाई का काबिल एतबार होना बहुत ज़रूरी है। लोगों ने कहा, नाम मा जर्रबना अलैका इल्ला सिदका, हाँ हम आपकी बात को मानेंगे। क्यों? इसलिए कि हमने आपसे कभी झूठ का तजर्बा नहीं किया। क़ाला फा इन्नी नज़ीरुल लकुम बैना यदै अज़ाबिन शदीद। आपने कहा, तो अच्छी तरह से सुन लो कि एक बहुत बड़े अज़ाब से पहले, एक बहुत बड़े दिन के अज़ाब से पहले मैं तुम्हें खबरदार करने के लिए आया हूँ। क़यामत का दिन आने वाला है जिसमें सारे आसमान और ज़मीन तोड़ फोड़ कर ख़त्म कर दिए जाएंगे, ज़मीन दूसरी ज़मीन से, आसमान दूसरे आसमान से बदल दिया जाएगा, और लोगों को अल्लाह के आगे हश्र में अपने आमाल के हिसाब के लिए पेश किया जाएगा। या तो फिर उसके अंजाम में जन्नत मिलेगी नेकियों के बदले में, ईमान व अमल के बदले में, या फिर वो जहन्नम में जाएंगे अपने गुनाहों की वजह से, अपने कुफ्र की वजह से, अपने शिर्क की वजह से, अपने निफाक की वजह से। तो एक दिन आने वाला है, उस बड़े अजाब वाले दिन के लिए मैं खबरदार करने के लिए, उससे खबरदार करने के लिए आज तुमको आवाज़ दे रहा हूँ।
अब लोगों में वहाँ पर आप ही का चचा अबू लहब भी था। चाहिए तो ये था कि वो आपकी तस्दीक करता, क्योंकि वो आपको जानता था। आपकी पैदाइश पर खुश होने वाला शख्स आपकी दावत पर नाराज़ हो गया। रिश्तेदारी में खुश होने वाला शख्स दीन की दावत पर नाराज़ हो गया। क्यों? इसलिए कि उनका पूरा निज़ाम शिर्क पर कायम था, उनकी पूरी ज़िंदगियाँ शिर्क में डूबी हुई थी, सारा समाज शिर्क के यानी समंदर में डूबा हुआ था। उस वक्त में जब आपने दावत पेश की तो अबू लहब ने क्या कहा? अबू लहब ने कहा, तब्बल लक सा'इर अल-यौम अली हादा जमअतना, कब बुरा हो तुम्हारा, पूरा दिन तुम्हारा बुरा जाए, क्या इसके लिए हमको जमा किया तुमने? तुमने इसके लिए हमको जमा किया? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब लोगों को हक की दावत दी तो आपके मुखालिफिन में से पेश पेश खुद आपके रिश्तेदार थे। अबू लहब आपका दुश्मन था, सबसे बड़ा दुश्मन कहा जा सकता है, जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताने में कोई कमी नहीं की, उसने और उसकी बीवी दोनों ने आपको सताया। इसीलिए अल्लाह ताला ने उसकी बुराई में, उसकी मजम्मत में आयत कुरान की एक पूरी सूरत नाजिल कर दी। अल्लाह ने उस वक्त नाजिल किया, तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब। तो ये जो सूरत नाजिल हुई, ये उसी मौके पर नाजिल हुई जब अबू लहब ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का इनकार कर दिया। इससे एक उसूल ये भी मालूम होता है और एक हकीकत ये मालूम होती है कि जब एक इंसान समाज में अच्छा जिए लेकिन इसके बावजूद ऐसी दावत दे जो समाज के लिए हजम करने लायक ना हो, समाज का पूरा ढांचा उससे बिखरता हो, शिर्क पर वो कायम हो, कुफर पर, गुनाहों पर, बेहयाई पर कायम हो, जब इसके बारे में बोलने के लिए कोई खड़ा होता है, समाज उसको अच्छे से कबूल नहीं करता। यही वजह है कि बहुत सारे लोग डर जाते हैं और दावत देने से पीछे हट जाते हैं। एक इंसान जो अल्लाह से डरता है उसको सारी दुनिया से नहीं डरना चाहिए, उसको सब्र और ज़ब्त के साथ, अखलाक और इल्म के साथ हक की दावत पेश करना चाहिए, उसको घबराना नहीं चाहिए। क्यों? इसलिए कि अगर लोगों से वो डरता है तो ज़रूरी है कि वह अल्लाह से ज़्यादा डरे। इस ज़िम्मेदारी को ना निभाना उसे अल्लाह के यहाँ मुजरिम बनाता है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब लोगों को दावत दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सब ने कबूल नहीं किया, बल्कि एक ज़माना ऐसा गया कि आपको छुप छुपा के दावत देना पड़ती थी। तो ये जो रिवायत मैंने ज़िक्र की, इसको इमाम अल-बुखारी ने और इमाम मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। वक्त की किल्लत की वजह से मैं ज़्यादातर मुतून ज़िक्र नहीं करूँगा, लेकिन ये इशारात हैं जिनको बहुत सारी बातों को, जिनमें से हमने बहुत सारी खिताबात में सुना भी होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत शुरू की तो आप बाज़ारों में जाते, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते, उस गफलत के माहौल में जाकर आप लोगों को अल्लाह की याद दिलाते, दुनिया की चहल पहल में जाकर आप लोगों को दुनिया के फना होने और आखिरत के बका, आखिरत की बका की दावत देते, उसकी तालीम देते, उसका हक लोगों के सामने पेश करते। एक सहाबी कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ुल्मजाज के बाज़ार में देखा कि आप लोगों की भीड़ में चले जा रहे हैं और लोगों को दावत दे रहे हैं। आप क्या कह रहे हैं? या अय्युहन नास क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ए लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो, तुम कामयाब हो जाओगे। बाज़ार में जहाँ लोग नफसी नफसी दुनिया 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 में लगे रहते हैं, वहाँ पर आप जाते क्योंकि वहाँ लोग मिलते थे और वहाँ आप जाकर उनको अल्लाह की तरफ बुलाते थे और तौहीद की दावत देते थे कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, सारा माशरा शिर्क में डूबा हुआ है। आप तौहीद की दावत पेश करते, शिर्क का इनकार करते, लेकिन आपके दुश्मनों का हाल क्या था? सहाबी कहते हैं कि अबू जहल आपके पीछे पीछे चलता था और आपके सर पर मिट्टी डालता था। मिट्टी सर पर डालना जलील करने और परेशान करने की अलामत है, क्या आपकी बेइज्जती के लिए, आपको सताने के लिए आपके सर पर मिट्टी डालता। और कहते हैं कि वो कहता, या अय्युहन नास ला यगुर्रन्नकुम हादा अन दीनिकुम, ए लोगो ये आदमी तुमको तुम्हारे दीन से फेर न दे, फइन्नमा युरीदु लितत्रुकु आलिहतकुम, ये चाहता है कि तुम अपने माबूदों को छोड़ दो, वततरुकु लात वल उज्जा, और चाहता है कि तुम लात और उज्जा जो उनके बुत थे इन्हें छोड़ दो, इसकी बातों में मत आ जाना। ये लात और उज्जा से तुमको छुड़ाना चाहता है, तुम्हारे माबूदों से तुमको दूर करना चाहता है और आपके सर पर मिट्टी डालता और आपको परेशान करता है। सहाबी कहते हैं, वमा यल्तफितु इलैहि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बात कहते चले जाते, आप उसकी तरफ ध्यान नहीं देते। इस हदीस को इमाम अहमद ने रिवायत किया है। इस हदीस से, इस वाक़े से मालूम होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दावत शुरू की
लोग आपको आपकी दावत से फेरने के लिए, आपको फ्रस्ट्रेट करने के लिए, आपके आपको डिस्टर्ब करने के लिए इस तरह की हरकतें करते थे। लेकिन आप मुसलसल अपनी दावत देते चले जाते, आप उन लोगों की, उन बुराइयों की तरफ, उन उस सताने की तरफ ध्यान नहीं देते। इसे एक दाई के लिए उसूल मिलता है कि जब वो हक की दावत देगा तो लोग उसको दावत से हटाकर गैर ज़रूरी चीज़ों में फंसाने की कोशिश करेंगे। उसको चाहिए कि वो उन चीज़ों में फंसने से बचे और अपने काम को पकड़ कर चले और दावत ही देता रहे। वो लोगों के साजिशों में अपने मकसद को नहीं भूले। मकसद को याद रखना दाई के लिए ऐसा है जैसे एक इंसान के लिए सांस लेना। सांस न ले मर जाएगा। अपने मकसद को अगर दाई याद न रखे तो गोया उसके लिए ये दीनी मौत है, उसके लिए एक इल्मी मौत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ारों में जाते, इसके अलावा आप हज के मौसम में लोगों की खेमों में जाकर उनको दावत देते। अरब पहले से हज करते थे और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के पास हज के मौसम में जाते, खेमे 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 लोग उसमें उनके पास जाकर उनको दीन की दावत देते। सहाबी कहते हैं जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु, मकथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिमक्कत 10 सिनीन, 10 साल तक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल मक्का में दावत देते रहे। यतबउ अन्नास फी मनाज़िलहिम बिउकादिन व मजन्ना व फी अलमवासिम बिमिना, बाजारों में यानी उकाज और मजन्ना और इसी तरह से मीना में मौसम में लोगों को जाकर दावत देते थे। क्या कहते? आप यूँ कहते, मैं युवीनी मैं अंसोरुनी हत्ता उबल्लिग रिसालत रब्बी वलहुल जन्ना, कौन है जो मुझे पनाह दे, कौन है जो मुझे हिफाजत दे, कौन है जो मुझे पनाह दे, कौन है जो मेरी मदद करे यहाँ तक कि मैं अपने रब का पैगाम लोगों तक पहुँचाऊँ, और जो मुझे पनाह देगा, मेरी मदद करेगा, नुसरत करेगा, उसके लिए जन्नत का वादा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन की तकलीफ़ों से हिफाजत के लिए लोगों के पास जाते थे कि कौन मुझे अपने जगह हाँ जगा देगा, पनाह देगा, सपोर्ट करेगा ताकि मैं अल्लाह का पैगाम पहुँचाऊँ। इससे एक बात ये मालूम होती है कि दावत के इब्तदाई मरहले में खुसूसन दाई को ज़रूरत होती है कि कुछ ताकतवर लोग उसके साथ हो जाएँ ताकि वो महफूज रहें, दावत महफूज रहे। बिलाशुबा दाई का एतमाद अल्लाह पर होता है, अल्लाह ही हिफाजत करने वाला है। लेकिन चूंकि दावत ज़मीन पर दी जाती है, लिहाजा दाई को ज़मीनी कानून को भी लेकर चलना पड़ता है। उसको ऐसी क़ुव्वत को साथ में लेना पड़ता है जिसके ज़रिए से उसके लिए दावत की बका और हिफाजत मुमकिन हो सके। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कबीले के ज़िम्मेदारों के पास जाकर इस तरह से कहते थे। इस हदीस को इमाम अहमद ने रिवायत किया है। इसी तरह से आप देखिए, आपने अपने चचा को भी दावत दी, आप मौके का इंतज़ार करते थे और मौका ज़ाय नहीं करते थे। दाई की हिकमत ये होती है कि मौका ज़ाय ना करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब को आप ऐसे भी दावत देते थे, लेकिन जब उनका आखिरी वक्त आया तो उस वक्त में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरी समझा कि ज़िंदगी भर अगर नहीं माने तो कोई बात नहीं, कम से कम आखिरी वक्त में तो बात मान लें। अबू तालिब के आखिरी वक्त में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास गए। जब वहाँ गए तो देखा कि अबू जहल और अब्दुल्लाह इबन अबी उमैया वहाँ पर बैठे हुए हैं। ये दोनों मुशरिक थे। अब्दुल्लाह इबन अबी उमैया के बारे में बाज़ उलमा ने कहा कि बाद में मुसलमान हो गए, लेकिन उस वक्त दोनों मुशरिक थे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए और कहा, या अम कुल ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमतन अशहदु लका बिहा इंदल्लाह, कहा चचा ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो, एक ऐसा कलिमा है कि मैं इसकी बुनियाद पर क़ियामत के दिन अल्लाह के यहाँ आपके हक़ में गवाही दे सकूँगा। या एक रिवायत में आपने फरमाया, अशफा लका बिहा यौमल क़ियामा, कि मैं इस जुमले के ज़रिए से, इस दावत, इस कलिमे के ज़रिए से क़ियामत के दिन आपके लिए सिफारिश कर सकूँगा। अबू जहल और अब्दुल्लाह इब्न अबी उमैया ने कहा कि ए अबू तालिब, क्या तुम अपने बाप दादा के दीन को छोड़ दोगे? अतरगब अम मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब के शिर्क वाले दीन को तुम छोड़ दोगे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगातार अबू तालिब को दावत देते रहे, देते रहे, देते रहे, यहाँ तक के आखिरी बात जो अबू तालिब की ज़ुबान से निकली वो ये कि मैं अब्दुल मुत्तलिब के दीन पर हूँ। बस इसी पर उनकी मौत हो गई। इस पर भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल नर्म था, आपकी महब्बत अपने चचा से थी। कहा कि मैं, यानी आपने कहा कि अमा वल्लाही लअस्तग़फिरन्न लका मा लम उन्हा अन्क, मैं ज़रूर तुम्हारे लिए मग़फ़िरत की दुआ अल्लाह से करता रहूँगा यहाँ तक कि अल्लाह ही मुझे मना न कर दे।
یہاں تک کہ اللہ مجھے منع کر دے۔ اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیت نازل ہوئی، ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انہم اصحاب الجحیم۔ نہ نبی کے لیے اس بات کی گنجائش ہے، نہ ایمان والوں کے لیے کہ وہ مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا کریں، چاہے وہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو، جبکہ معلوم ہو چکا ہو کہ اللہ کے ہاں جہنمی ہیں، کفر پر شرک پر ان کا خاتمہ ہوا ہے، پھر بھی ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں؟ نہیں، اللہ نے روک دیا۔ اور اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی، اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَاكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ۔ اے نبی، ایسا نہیں کہ آپ جسے چاہو اسے ہدایت دے دیں، بلکہ یہ اللہ ہے جسے چاہتا ہدایت دے دیتا ہے۔ معلوم ہوا کہ آپ کو بتایا گیا ہدایت آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، آپ کے ہاتھ میں دعوت ہے، ہدایت اللہ کے ہاں ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے۔ وَهُوَ أَعْلَمُ بِالْمُهْتَدِينَ، اور وہ خوب جانتا ہے ہدایت کے لائق لوگ کون ہیں۔ اس سے کئی باتیں معلوم ہوتی ہیں، ایک یہ کہ مواقع کا استعمال ہونا چاہیے، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے، کہ ایک انسان ہدایت کے ساتھ دنیا سے چلا جائے، یہ تڑپ انسان کے اندر ہو کہ کہیں یہ جہنمی نہ مرے، کہیں یہ شرک اور کفر میں نہ مرے، یہ فکر دائی کو ہونی چاہیے۔ دو، آپ وہاں گئے، آپ نے دعوت پیش کی، ابو جہل نے بھی بیچ میں بات کرنا شروع کر دیا، آپ اس سے الجھے نہیں، بلکہ ابو طالب کو اپنی دعوت دیتے رہے۔ یہاں بھی وہی اصول ہے کہ بیچ میں اگر کوئی آپ کو ڈسٹرب کرتا ہے آپ کی دعوت میں، آپ اس سے الجھنے کی بجائے اپنے دعوت کے کام میں لگے رہیں، اپنی دعوت کے کام کو چھوڑ کے دوسری چیزوں میں پھنسے نہیں۔ تین، کہ لوگوں کی تڑپ، ہدایت کی تڑپ، مغفرت کی تڑپ ہونا چاہیے۔ اسی لیے آپ نے ابو طالب کے خاتمے کے بعد بھی آپ نے اللہ سے دعا کی، یہ اور بات ہے کہ بعد میں آپ کو منع کیا گیا، لیکن آپ کیوں دعا کر رہے تھے؟ اس لیے کہ یہ آخرت میں ہلاک نہ ہو۔ یہ درد اور یہ احساس دائی کے دل میں ہونا چاہیے کہ لوگ جہنم میں نہ جائیں، یہی وہ محرک ہے جو اسے لوگوں کے ساتھ رحم کرنے والا بناتا ہے، قربانی دینے والا بناتا ہے، مجاہدہ کرنے والا بناتا ہے، اور ان کی طرف سے پیش آنے والی تکلیف کو برداشت کرنے والا بناتا ہے۔ وہ یہ سمجھتا ہے کہ ٹھیک ہے میں ان کو برداشت کر لوں گا، لیکن یہ جہنم سے بچ جائے، کاش کے جہنم سے بچیں۔ جو روایت میں نے ذکر کی، اس کو امام البخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طائف گئے، اور طائف کا واقعہ سب سے، یعنی آپ کے لیے تکلیف دینے والا واقعہ آپ کی زندگی میں اگر کوئی ہے تو طائف کا واقعہ ہے، سب سے زیادہ تکلیف آپ کو اس سفر میں ہوئی۔ حضرت عائشہ نے پوچھا، اللہ کے رسول، احد کے دن سے بھاری کوئی دن آپ پر گزرا ہے؟ کہا کہ ہاں، وہی ہے طائف کا دن آپ نے ذکر کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرداروں کے پاس گئے، انہیں دعوت پیش کی، کسی سردار نے طائف کے آپ کی دعوت کو قبول نہیں کیا۔ نہ صرف یہ کہ آپ کی دعوت قبول نہیں کی، بلکہ آپ کے پیچھے بدماش قسم کے لڑکوں کو لگا دیا کہ آپ کو ستائیں، آپ کا مذاق اڑائیں، آپ کو پتھر ماریں، آپ کو برے برے لقب دیں، کوئی شاعر، کوئی مجنون، کوئی کچھ اور۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا ستایا کہ آپ، یعنی گویا کہ بے ہوشی کی حالت میں چلتے رہے، آپ کو ہوش نہیں تھا کہاں جا رہے ہیں۔ یہاں تک کہ ایک جگہ آپ جا کر رک گئے، قرن الثعلب، وہاں رک گئے آپ۔ اللہ تعالیٰ نے وہاں پر جب آپ کو چین آیا، کچھ سب پیچھا چھوڑا ان لوگوں نے آپ کا، تو وہاں پر آپ بہت تکلیف کی حالت میں تھے، بہت دکھ کی حالت میں تھے۔ وہاں پیچھے ابو طالب کا بھی انتقال ہو گیا ہے، جو ساتھ دینے والے تھے، آپ کی چہیتی بیوی جنہوں نے آپ کا ساتھ بھی دیا اور اتنی محبت آپ سے کرتی تھیں، آپ ان سے محبت کرتے تھے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا بھی انتقال ہو چکا ہے۔ اس غم کی حالت میں آپ دعوت دینے کے لیے طائف گئے تھے، وہاں اس طرح کا سلوک ہوا تو آپ کو اور زیادہ تکلیف ہوئی۔ اس وقت میں اللہ رب العالمین کو بھی غصہ آیا، اللہ تعالیٰ نے جبریل کو بھیجا، جبریل نے آواز دی، کہا اللہ کے رسول، یہ فرشتہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بھیجا ہے، اور یہ ملک الجبال ہے، پہاڑوں کا فرشتہ ہے۔ آپ نے سر اٹھا کے دیکھا تو بادلوں میں آپ کو جبریل اور فرشتہ دکھائی دیا۔ فرشتے نے کہا کہ آپ حکم دیجئے، اگر آپ حکم دے دیں تو ان دونوں پہاڑیوں کے بیچ میں ان لوگوں کو میں پیس کے رکھ دیتا ہوں۔ جبریل نے کہا اللہ کے رسول، اللہ نے سب سنا، آپ نے جو دعوت دی، انہوں نے جو جواب دیا، اللہ نے اس کو سنا۔ اب یہ فرشتہ ہے، آپ جو حکم دیں یہ وہ کرے گا۔ فرشتے نے کہا آپ حکم دیجئے، اگر آپ حکم دیتے ہیں تو انہیں ان دونوں پہاڑیوں کے درمیان میں پیس کے رکھ دوں گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت میں ان لوگوں سے انتقام نہیں لیا جنہوں نے آپ کو ستایا تھا، کیونکہ آپ نبی رحمت تھے، آپ لوگوں کی ہدایت اور نجات کے لیے آئے تھے۔ آپ اس لیے نہیں آئے تھے کہ لوگوں کو عذاب کے لیے اور لوگوں کے اوپر لعنتیں کریں، انہیں آپ جہنم تک پہنچا دیں، اس لیے آپ نہیں آئے تھے، آپ جہنم سے بچانے کے لیے آئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بل ارجو ان یخرج اللہ من اصلابہم
من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا. آپ نے کہا نہیں, ان کو پیسنے کی ضرورت نہیں ہے, ان کو ختم کرنے کی ضرورت نہیں ہے عذاب کے ذریعے سے, بلکہ میں اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ اگر یہ نہیں مانتے تو کم از کم اللہ تعالیٰ ان کی نسل میں ایسے لوگوں کو پیدا کرے گا جو اللہ ایک اللہ کی عبادت کریں گے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے. داعی کا مزاج یہ ہونا چاہیے کہ اگر ایک نسل نہیں مانتی ہے تو اللہ سے امید باندھے مایوس نہیں ہو, یہ نہیں تو ان کی اولاد مانے گی, یہ ختم ہو گئے تو اولاد ہی نہیں, یہ اگر باقی رہے تو ان کی اولاد میں امید کرتا ہوں کہ آج نہیں تو کل لوگ مانیں گے. تو داعی کی یہ اوصاف میں سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں سے ایک اسوہ ہم کو ملتا ہے, ایک اصول ملتا ہے کہ داعی نا امید نہیں ہوتا ہے, بلکہ آج نہیں تو کل مانے گا, ابھی نہیں تو اگلے دن مانے گا, کسی اور سال بعد مانے گا, کبھی نہ کبھی مانے گا, ہم امید نہیں چھوڑیں. اور اگر یہ نہیں مانتا ہے تب بھی اللہ سے امید رکھے, یہ نہیں تو کم سے کم اس کی اولاد مانے گی, یہ امید اس کو دعوت کے میدان میں باقی رہنے پر مجبور کرتی ہے. لیکن بہت سارے دائی امید کھو دیتے ہیں, کچھ نہیں ہوگا, لوگ نہیں سدھرنے والے, دعوت چھوڑ کے کسی اور میدان میں لگ جاتے ہیں. آدمی دعوت کیوں چھوڑ دیتا ہے؟ بہت سارے اسباب ہیں, ایک سبب اس کا یہ بھی ہے کہ وہ لوگوں سے نا امید ہو جاتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہم کو یہ سبق ملتا ہے کہ دائی نا امید نہیں ہوتا ہے. اس حدیث کو امام البخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں ایک خادم تھا, یہودی غلام تھا, لڑکا تھا, وہ آپ کی خدمت کرتا تھا, بیمار پڑ گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کی عیادت کے لیے گئے. فأتاه النبی صلی اللہ علیہ وسلم يعوده فقعد عند رأسه, آپ اس کے پاس گئے, اس کے سرانے جا کر بیٹھ گئے. فقال له اسلم, آپ نے اسے کہا اسلام لاؤ, اسلام قبول کرو. فنظر الى ابيه وهو عنده, اس کا باپ بھی سامنے تھا, باپ کو دیکھنے لگا, باپ کیا کہتا ہے. فقال له اطع ابا القاسم, باپ نے کہا ابو القاسم جو بات کہہ رہے ہیں, یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ہے ابو القاسم, ابو القاسم جو کہہ رہے ہیں مانو, مان لو اس کو. فاسلم, اس نوجوان نے اسلام قبول کر لیا, اس لڑکے نے اسلام قبول کر لیا. فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول الحمد للہ الذی انقذہ من النار, آپ کی زبان پر جو الفاظ تھے وہ کیا تھے کہ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے اسے آگ سے بچا لیا. غور کیجئے, آپ نے یہ نہیں کہا کتنا زبردست میں نے کیا, بلکہ کس کی طرف نسبت کی؟ اللہ کی طرف. یہ بھی ایک اصول ہم کو ملتا ہے. اس میں ایک اصول تو یہ ہے کہ جنہوں نے دنیوی اعتبار سے ہمارے ساتھ کچھ بھلائی کی ہو, خدمت کی ہے, جو بھی کیا ہے, ہم اکثر اوقات کیا کرتے ہیں, ان کو دین کی دعوت نہیں دیتے, اسی طرح سے کفر میں, شرک میں, گناہوں میں پڑے رہتے ہیں, ہم کبھی ان کی ہدایت کی فکر نہیں کرتے ہیں, دنیا میں ان سے فائدہ اٹھا لیتے ہیں لیکن ان کی آخرت کے بارے میں ہم ان کو فائدہ نہیں پہنچاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا کہ وہ بیمار ہے, ہو سکتا ہے مر جائے, اور شاید ایسا ہی وقت ہوگا, آپ اس وقت گئے عیادت کے لیے گئے اور آپ نے اس کو دعوت دی, اسلام کی دعوت دی, اسلام اس نے قبول بھی کر لیا. اسلام یہودی بہت مشکل ماننا, لیکن آپ نے دعوت پیش کر دی, مانے نہیں مانے, اس نے مان لیا, مان لیا. آپ جب باہر نکلے تو آپ نے نہیں کہا دیکھو میرا کمال کتنا ہے, میں نے دعوت دی اور اس نے مان لیا, بولتے ہی مان لیا, یہ میری طاقت ہے, یہ میرا علم ہے, یہ میری صلاحیت ہے, نہیں, بلکہ آپ نے پورا انتساب اللہ کی طرف کیا, تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے اسے آگ سے بچا لیا. تو اس میں معلوم ہوتا ہے کہ لوگوں کی ہدایت پر دائی کو خوشی ہو اور وہ کریڈٹ لینے کی کوشش نہ کرے, میرے ہاتھ پہ اتنے مسلمان ہوئے, میں نے اتنے لوگوں کو ہدایت دی, میں نے, یہ سب شیطانی کام ہے, نہیں, بلکہ مومن کو چاہیے کہ وہ نبوی راستے پر چلے اور اپنے کام کا کریڈٹ یا اپنے کام کا انتساب اللہ کی طرف کرے, اللہ کی توفیق سے ہوا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جب سورہ اذا جاء نصر اللہ نازل کی تو اللہ نے کیا فرمایا, فسبح بحمد ربک واستغفرہ, اے نبی آپ پاکی اللہ کی بیان کریں, حمد اللہ کی بیان کیجئے, اپنے لیے آپ استغفار کیجئے. دائی کا مزاج ہونا چاہیے, میرے کام میں کوئی عیب نہیں, ایسا نہیں, میرے کام میں عیب تھا, پاک تو اللہ ہے ہر عیب سے پاک, میرا کام کچا کام ہے اور میرا کام تعریف کے لائق, میں نے کون سا بڑا کارنامہ کیا, تعریف کے لائق تو اللہ ہے. اور واستغفرو, میں میرے لیے کیا ہے, میرے لیے اللہ سے استغفار ہے کہ اللہ میرے سے کوئی کوتاہی ہوئی ہو تو معاف کرتے ہیں. بڑے سے بڑے کارنامے کے بعد بھی دائی کے مزاج میں ہونا چاہیے کہ اللہ سے استغفار کریں. تو یہاں پر یہ اصول بھی ہم کو ملتا ہے جو آپ کی زندگی سے ثابت شدہ اصول ہے. اس کو امام البخاری نے کتاب الجناز میں ذکر کیا ہے.
एक आदमी एक सफ़र में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वक्त बहुत कम है इसलिए बहुत इख्तिसार से जिक्र कर रहा हूँ, बहुत बातें इस पर की जा सकती हैं, एक एक रिवायत जो है, एक एक वाक़ा बहुत बड़ा है। एक सफ़र में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ थे, तो एक मुशरिक जो है ताक में था, पीछे लगा हुआ था सफ़र में कि कहीं मौका मिल जाए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दे, नऊज़ बिल्लाह। तो सहाबा की आदत थी कि पड़ाव डालते थे तो एक पेड़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए छोड़ देते थे, सायादार पेड़, ताकि आप आराम करें। सहाबा बहुत ख्याल रखते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। बदकिस्मती से आज हम उलमा का ख्याल उतना नहीं रखते हैं, क्योंकि अम्बिया के वारिस उलमा हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबा ख्याल रखते थे, एक पेड़ छोड़ दिया आपके लिए, आपने अपनी तलवार पेड़ पर लटकाई उसकी शाख से और आप आराम करने के लिए सो गए, आपकी आँख लगी, सहाबा भी अपनी अपनी जगहों पर चले गए और आराम में थोड़ी देर के लिए आराम के लिए ठहर गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सोता हुआ देखकर वो मुशरिक चुपके चुपके आपके पेड़ के पास आया और आपकी तलवार उस शाख से उतारी, आपको आवाज़ सुनाई दी, खड़बड़ाहट सुन के आपकी आँख खुल गई, आपने देखा कि आपकी तलवार उस मुशरिक के हाथ में है। जब उसने देखा कि आप बेदार हो गए हैं तो पूछा, तुम ही मुहम्मद हो? आपने कहा हाँ। कहा, डर लग रहा है? तलवार दिखा के कहा, डर लग रहा है? आपने कहा नहीं। कहा, कौन बचाएगा मुझसे? आपने कहा अल्लाह। ये जुमला आपका सुना उसने तो उस पर एक हैबत तारी हो गई, आपका यकीन, आपका तवक्कुल, आपका बोलने का अंदाज़, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत, आपका नहीं डरना उसके लिए डर का ज़रिया बन गया। उसके हाथ से तलवार छूट के गिर गई, उसके हाथ तलवार को संभाल, नबी की तलवार है भाई, वो गिर गए हाथ से। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, आपने वो तलवार खुद उठाई, क्या तुझको मुझसे कौन बचाएगा? कहा कि मुझ पर कुन खैर आखिदिन या कुन कखैर आखिदिन, कि आप बेहतर काबू पाने वाले बनिए, यानी आप उन लोगों की बहादुरों की तरह बनिए जो अपने दुश्मन पर काबू पाने के बाद उसको छोड़ देते हैं, माफ़ कर देते हैं। आपने उस वक्त में क्या किया? आपने उससे पूछा कि इस बात की गवाही देगा कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मैं और अल्लाह का रसूल हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसकी गवाही देगा? कहा नहीं, लेकिन इस बात का वादा करता हूँ कि मैं आपके ख़िलाफ़ कभी जंग में शरीक नहीं होऊंगा, मैं आपके ख़िलाफ़ कभी लड़ूंगा नहीं, और अगर कोई आपके ख़िलाफ़ लड़ता है तो मैं उसका साथ भी नहीं दूंगा। आपने उसको कहा जा, छोड़ दिया उसको। वह आदमी खुशी खुशी अपने कबीले में गया, और अच्छा, हालांकि सारे सहाबा जमा हैं और चाहते तो उसको उधर ही उसके चीथड़े उड़ा देते, नबी के साथ असासिनेशन की कोशिश करता है, आज भी कोई बड़े हाकिम के साथ करे क्या करेंगे, छोड़ेंगे उसको घर पर जाओ, उसको तो क़ैद कर देंगे, मालूम नहीं वो ज़िंदगी भर सड़ता पड़ा रहे वहाँ पर। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबा की मौजूदगी में कहा कि जा सकता है, वो कुछ नहीं कहा आपने उसको। वह आदमी अपने कबीले में जाके लोगों से कहने लगा, देखो आज मैं ऐसे इंसान के पास से आया हूँ जो पूरी ज़मीन पर जितने भी लोग हैं उनमें सबसे बेहतरीन इंसान है। आपने अपने अखलाक के ज़रिए से उस पर यह असर छोड़ा। शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो कहते हैं कि इस्लाम तलवार के ज़ोर पर फैला, अगर फैलता तो आप उसे मनवाए बगैर नहीं छोड़ते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको छोड़ा, उसने कहा मैं इस्लाम कबूल नहीं करूँगा। क्यों? इसलिए कि उनको भी मालूम था इस्लाम में ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, ये उसको ज़बरदस्ती नहीं मनवा सकते हैं, लिहाजा आपने उसको छोड़ दिया। आप चाहते तो उसको कत्ल कर सकते थे, क्योंकि उसने जुर्म किया भी था इतना कि वो कत्ल करने वाला था, पोटेंशली वो किलर था, लेकिन आपने फिर भी छोड़ दिया। लेकिन आपने उस मौके पर उसको दावत भी दी, उसने कबूल नहीं की, फिर भी आपने छोड़ दिया उसको। इसमें कई बातें मालूम होती है, वो ये कि इंसान को चाहिए कि दावत का मौका ज़ाय न करें, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत में ज़बरदस्ती नहीं की। यहाँ ये मालूम होता है कि लोगों को ज़बरदस्ती मनवाना इस्लाम का तरीक़ा नहीं है। आपके हाथ में तलवार थी, लेकिन आपने उसके सर पर या गले पर तलवार रख के नहीं कहा पढ़ कलमा, नहीं कहा आपने, बल्कि आपने उसको पूछा मानेगा, कहा नहीं, तो फिर छोड़ दिया उसको। क्योंकि इस्लाम कबूल करना आदमी के दिल में उसका अपना अमल है, वो ज़बरदस्ती नहीं किया जा सकता, अल्लाह ने दिल को बनाया भी नहीं ऐसा। तो इस हदीस को इमाम बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में थे
और आप मदीना में जहाँ आप गैर मुस्लिमों को दावत देते थे, वहीं आपके दाई होने की एक हैसियत ये भी थी कि मुसलमानों में भी अगर कोई अकीदे और अमल की ख़राबी पैदा हो तो आप उनको भी नसीहत और तंबीह करते थे। बहुत सारे लोग गैर मुस्लिम में लगे रहते हैं, मुसलमानों के बारे में कोई काम करने में लगते नहीं हैं। वो ये समझते हैं कि गैर मुस्लिमों को इस्लाम की दावत देना बड़ा काम है और वही काम है, और मुसलमानों की इस्लाह करना, मुसलमानों को दावत देना, ये इतना बड़ा काम नहीं है। याद रखें, ये दोनों काम बड़े हैं, कोई छोटा कोई बड़ा नहीं है। ये दोनों जिम्मेदारियां हैं जिनको हमको पूरा करना पड़ेगा। गैर मुस्लिमों तक इस्लाम का पैगाम पहुंचाना ये भी बड़ा काम है, मुसलमानों को दीन की दावत देना, उनकी इस्लाह करना, उन्हें अल्लाह से जोड़ना, शिर्क और कुफ्र से निकालना, बिदात से निकालना, उन्हें दीन के अहकाम सिखाना, अच्छा मुसलमान बनाना, ये भी बड़ा काम है। इस एतबार से भी कि गैर मुस्लिम मुसलमान के बिगाड़ की वजह से भी बदज़न होकर इस्लाम से दूर होते हैं, लिहाजा मालूम है कि इनको सुधारना भी ज़रूरी है, वरना ये दूसरों की गुमराही का ज़रिया बनेंगे, गलत मॉडल पेश करेंगे इस्लाम का और लोग इस्लाम के दुश्मन बनेंगे। लिहाजा इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं, एक आदमी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कुछ काम था उसका, बातचीत होती होते उसने एक जुमला उसकी ज़ुबान से निकल गया, कहा माशा अल्लाह व शित, बस जो अल्लाह चाहे और आप चाहें, जो अल्लाह चाहे और आप चाहें। आपने फौरन डांट दिया, फौरन टोक दिया, कहा अजअलतनी वल्लाह अदला, मुझको अल्लाह के बराबर करता है, तूने तो मुझको अल्लाह के बराबर कर दिया कि अल्लाह चाहे, मशीयत अल्लाह ही की चलती है, कायनात में वही होता है जो अल्लाह चाहता है, अल्लाह के साथ चाहत के एतबार से कोई शरीक नहीं है। तो कहा कि तूने मुझको अल्लाह के बराबर कर दिया, बल्कि यूं कह, बल माशा अल्लाह वहदा, बल्कि यूं कह कि अकेला अल्लाह जो चाहेगा वही होगा। इस हदीस को इमाम अहमद और इमाम बुखारी ने अल अदब में और इसी तरह से इमाम इब्न माजा, बैहकी, तबरानी ने रिवायत किया है, अस सहीहा में ये हदीस मौजूद है। इस हदीस से एक बात ये मालूम होती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न सिर्फ गैर मुस्लिमों को इस्लाम की और तौहीद की दावत देते थे, बल्कि आप मुसलमानों में भी अकायद की इस्लाह करते थे। आज दाइयों को इस बात को याद रखना ज़रूरी है। आज खुद मुसलमान दरगाह परस्ती में, इसी तरह से बिदात में और खुराफात में, बद अखलाकियों में पड़े हुए हैं। मुसलमान दाई को चाहिए कि वो जहाँ गैर मुस्लिमों की फ़िक्र करता है, वहीं मुसलमानों की भी फ़िक्र करे, उनकी भी जिम्मेदारी उस पर है और उन्हें भी सही अकीदे और सही अमल वाला बनाना ज़रूरी है। इसी तरह से आप देखेंगे कि आप सल्लल्लाह, मिसाल के तौर पर आप देखिए, आपके बेटे का इंतकाल हुआ इब्राहिम, उस वक्त में मुसलमानों में बात चल पड़ी कि जो सूरज ग्रहण चाँद ग्रहण होता है ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे की मौत की वजह से हुआ, सूरज ग्रहण हुआ था उस दिन, तो कहा कि इसी वजह से हुआ है। आपने सबको जमा करके कहा कि किसी की ज़िंदगी मौत से ग्रहण नहीं होता है, न सूरज ग्रहण होता है न चाँद ग्रहण होता है, ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी जो अल्लाह ताला दिखाता है बंदों को डराने के लिए कि अल्लाह की कुदरत ये है, क़यामत का दिन ऐसे आने वाला है, अल्लाह जो चाहे कर सकता है, सूरज भी कुछ नहीं, माबूद नहीं है वो, कोई चीज़ नहीं अल्लाह के आगे, अल्लाह चाहे तो सूरज ग्रहण कर दे, अल्लाह चाहे तो चाँद ग्रहण कर दे। तो अल्लाह जब ऐसा हो तो अल्लाह से दुआ करो, इबादत करो, सदका करो। आपने तंबीह की, घर में जनाजा है, बेटे की मौत हुई है, लोगों में गलत अकीदा फैल रहा है, आपने उनको उनके हाल पे नहीं छोड़ा, बल्कि उस दिन भी आपने लोगों को जमा करके लोगों को नसीहत की। इससे मालूम होता है कि दाई की ज़िंदगी में खुशी और गम के दिन आते रहते हैं, उसे अपनी ज़िंदगी में अपने मसाइल में खोकर दीन की दावत को छोड़ना नहीं चाहिए। अच्छे बुरे हालात आते रहते हैं, इंसान की ज़िंदगी है, कभी खुशी के हालात कभी गम के हालात आते रहेंगे। अब जब सब सेट होने के बाद दावत देगा तो ऐसा होने वाला नहीं है, बल्कि वो मसाइल, परेशानियों, तंगियों, तकलीफ़ों में दावत देता रहे, चाहे जैसे भी हालात हों अपना काम ना छोड़े। क्यों भाई, परेशानी में सांस लेना छोड़ता है, खाना पीना छोड़ता है, पेशाब पखाना छोड़ता है, ये सारी चीज़ें ज़रूरत हैं, दावत ज़रूरत नहीं है, दावत ज़िम्मेदारी नहीं है। इसके बारे में तो मुहासबा होगा, खाने पीने पेशाब पखाने के बारे में पूछा जाएगा क़यामत के दिन, नहीं, लेकिन एक इल्म वाले को क़यामत के दिन पूछा जाएगा कि तूने अपने इल्म का क्या हक़ अदा किया, मादा अमिला फी मा अलिम, जो कुछ जानता था उस पर कितना अमल किया। इल्म वालों के लिए ज़िम्मेदारी यह है कि दूसरों की भी हिदायत की कोशिश करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा जा रहे थे, एक औरत कब्र के पास बैठी हुई थी, रो रही थी।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इत्तकिल्लाह वस्बिरी, अल्लाह से डरो सब्र करो, अल्लाह से डरो सब्र करो। उसके बेटे की कब्र थी, उस पर रो रही थी, गम था, औलाद का गम किसको नहीं होता है, और माँ बाप के सामने औलाद की मौत एक बहुत बड़ा दुख होता है। उस औरत ने जवाब में क्या कहा, इलैका अन्नी, चलो हटो जाओ अपना काम करो। अरबी ज़ुबान में इस तरह से बोला जाता है, इलैका अन्नी, जाओ अपना काम करो, जैसे हम कहते रास्ता नापो अपना जाओ। इलैका अन्नी फ़इन्नक लम तुसब बिमुसीबती, का तुम्हें मेरी मुसीबत कहाँ पहुँची है, जो दुख मुझको हुआ है, जो तकलीफ़ मुझे पहुँची है तुम्हें नहीं पहुँची है। बोलना बहुत आसान है, जो दुख मुझे हुआ मुझको मालूम है, जाओ अपना काम करो। वलम तारिफ़ु, और उस औरत ने नहीं पहचाना कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। वो मुसलमान थी लेकिन उसको नहीं मालूम था कि कौन बैठी रो रही कब्र पे, कोई पीछे से बोल रहा है, और उसने देखा भी तो पहचाना नहीं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फ़कील लहा इन्नहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोगों ने कहा अरे अल्लाह की बंदी, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, ऐसा बोल दी तो उनको बहुत घबराई हुआ। फ़अतत बाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर आपके घर आई, चल के आई माफ़ी मांगने के एतबार से, माजरत के लिए, और कहने लगी फ़कालत लम आरिफ का, अल्लाह के रसूल मैंने आपको पहचाना नहीं। फ़काला इन्नम सब्र इंद सदमतिल उला, आपने कोई बात नहीं लेकिन याद रखो सब्र पहली चोट पे होता है। भाई सारी मुसीबत टल जाए, दुख सारा गुस्सा निकाल लिए, रोल धो कर लिए, सब कुछ कर लिए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो औरत आई और कहा कि मैंने आपको पहचाना नहीं। आपने फरमाया कि सब्र पहले सदमे पर होता है, यानी इंसान कोई तकलीफ़ उसको पहुंचती है तो बाद में तो अपने आप दर्द कम हो जाता है, सब्र आसान हो जाता है। असल सब्र का मकाम ये है कि जब वाकई पहले मरहले में तकलीफ़ पहुंची है, चोट पहुंची है, दुख हुआ है, तब इंसान सब्र करे। यहाँ आप देखेंगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत की उस बात का बुरा नहीं माना। कभी ऐसा होता है कि इंसान लोगों को नसीहत करता है, लोग उसके साथ में बेइत्तिनाई बरतते हैं, उसके साथ ऐसा सलूक करते हैं कि जिससे उसका दिल दुखता है, उसकी बात को अहमियत नहीं देते हैं, उसकी शख्सियत को अहमियत नहीं देते हैं। ऐसे वक्त में दाई का नफ्स जाग जाता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। इतने बड़े नबी हैं, नबियों के सरदार हैं, उस औरत ने कहा जाओ अपना काम करो, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत के साथ कोई बदसलूकी नहीं की, उसको ना डांटा, ना उसको कैद किया, ना कुछ सज़ा उसको दी, बल्कि आप वहाँ से चले गए। बाद में उसको मालूम पड़ा कि मैंने कितनी बड़ी गलती की, फिर जब आकर माजरत की तो आपने उसको और डांटा नहीं, अब समझ में आया तुमको मैं कौन हूँ, नहीं, आपने फौरन उसकी माजरत को कबूल करते हुए उसको नसीहत की कि सब्र करना चाहिए और सब्र पहली चोट पर होता है। तो ये जो ये रिवायत है, ये बुखारी ने इसको रिवायत किया है, इमाम मुस्लिम ने भी इसको रिवायत किया है। यहाँ तक कि खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त है, उस वक्त में भी आपने इस ज़िम्मेदारी को निभाया, उम्मत को तंबीह की। आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा और अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं, दोनों से रिवायत है कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर अपने मुँह पर ओढ़ लेते थे, फिर आपको जब घुटन होती थी तो आप अपना चेहरा बाहर निकाल लेते थे। उस वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे थे लअनतुल्लाहि अलल यहूदी वन्नसारा इत्तखदू कुबूर अंबियाई मसाजिद, अल्लाह की लानत हो यहूद नसारा पर, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सज्दागाह बना लिया, मसाजिद बना लिया। हज़रत आयशा फरमाती हैं, इब्ने अब्बास भी, युहद्दिरु मा सनाऊ, आप ये कह के मुसलमानों को यहूद नसारा के उस गलत अमल से डरा रहे थे ताकि मुसलमान ये ना करें, आपके साथ ये ना करें, इस उम्मत में ये अमल ना हो जो यहूदियों ने और नसारा ने किया, क्या अपने नबियों की कब्रों को सज्दे की जगह बना लेना। वफात के वक्त में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़िक्र यह है कि उम्मत शिर्क वाला अमल ना करे, कब्र परस्ती में ना जाए, नबी की कब्र को सज्दा गाह ना बना ले। इसको बुखारी मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। इससे बात मालूम होती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले दिन से जो ज़िम्मेदारी उठाई, आप अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन तक उसको निभाते रहे, और आखिरी वक्त में आपको अपनी उम्मत की फ़िक्र थी कि उम्मत शिर्क में ना जाए। गौर करने की बात यह है, बहुत सारे नादान लोग कहते हैं अरे भाई मुसलमान कहाँ से शिर्क में जाएगा, अब तो इस्लाम आ गया ना, इस सब के सामने दीन है ना, हमको दूसरों की फ़िक्र करना चाहिए। गौर कीजिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिन तक क्या फ़िक्र कर रहे हैं
कि कहीं मुसलमान शिर्क में न पड़ जाएं जैसे यहूद नसारा पड़ गए, कब्र परस्ती की मुसीबत में मुसलमान मुबतला ना हो। मालूम हुआ कि ये क़यामत तक डर मुसलमानों के लिए बाकी है कि कहीं वो कब्र परस्ती में न मुबतला हो जाए। इसलिए आज भी दुआत को इस बात की फ़िक्र करना चाहिए कि जो लोग ख़ास तौर से इस काम के लिए अपने आप को लगाए हुए हैं, इसमें अपने आप को वक्फ़ किए हुए हैं, उन्हें चाहिए कि वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से असबाक लें और नसीहत लें और अपने आप को उन उसूलों के मुताबिक बनाएं। वेस्टर्न कल्चर से उसूल लेना, फलां से उसूल लेना, हमारे लिए लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह ताला ने फरमाया तुम्हारे लिए रसूल की ज़िंदगी में, कौन से रसूल, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारे लिए हमारे इस रसूल की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना मौजूद है। हमारी कामयाबी इसी में है कि हम अपनी अक्ल, समाज, मॉडर्न एजुकेशन या फलां मगरबी तहजीब या जो भी रिसर्च है उसकी बुनियाद पर नहीं, कुरान और सुन्नत की बुनियाद पर, नबवी मनहज की बुनियाद पर दावत दें। इसी में हमारी कामयाबी है और इसी में हमारी निजात है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको समझ अता फरमाएँ और इस इल्म के हुसूल और इसको दूसरों तक पहुँचाने की तौफीक हम सबको अता फरमाएँ। अकूल हादा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम।